दोस्तों अल्लाह से दुआ कीजिए अल्लाह अपना रहम करे। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, इन दिनों में खाने काबा शरीफ के अंदर तेज़ हवाएं और तेज़ बारिश देखने को मिली है और ये मक्का में होने वाली बारिश और तूफ़ान से कहीं ज़्यादा तेज़ बारिश और हवाएं थी। इससे पहले कभी इतनी तेज़ बारिश और तूफ़ान मक्का में देखने को नहीं मिली और इसी तेज़ बारिश और हवा के चलते मक्का में क्लॉक टावर के ऊपर आसमानी बिजली गिरी। वीडियो में ये मंजर आप खुद भी देख सकते हैं।